बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा जो टॉपिक है वो है रेफ्रिजरेटर की वायरिंग। रेफ्रिजरेटर में जो यूज़ होने वाले कंपोनेंट्स हैं उसके नाम ये हैं। नंबर 1 थर्मोस्टेट स्विच, ओवरलोड, रिले, कंप्रेसर, डोर स्विच, लैंप। ये इसकी शॉर्ट की है। थर्मोस्टेट स्विच, ओवरलोड, ठीक है, रिले, कंप्रेसर, डोर स्विच, ये लैंप। अब यहाँ पर हम बनाते हैं पावर सप्लाई। ये पावर सप्लाई का जो सिंबल है फेज हम यूज़ कर रहे हैं। फेज का टर्मिनल है, इसको PH से जाहिर करते हैं, फेज या लाइन। ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल का टर्मिनल है, इसको N से जाहिर करते हैं। इन दोनों के दरमियान 220 से 220 वोल्ट होते हैं, ठीक है। और अर्थिंग के लिए ग्रीन, हमारे पास ग्रीन मौजूद नहीं, हम ब्लू से शो कर रहे हैं। ग्रीन अर्थिंग का सिंबल है, ठीक है। फेज इस्तेमाल करते हैं हम कंट्रोलिंग के लिए, जो यूज़ करते हैं वो स्विच को यूज़ किया जाता है। अब स्विच के अंदर हम कंट्रोल करते हैं, जैसे यहाँ पर नाम आ रहा है थर्मोस्टेट स्विच, तो ये भी स्विच का काम कर रहा है, लेकिन फ़र्क इतना है कि ये दर्जे हरारत पे काम करता है। किस पे काम करता है? टेम्परेचर पे काम करता है। तो इसलिए कंपलसरी हर सिस्टम के अंदर ये मौजूद होता है। इसको बोलते हैं थर्मोस्टेट स्विच। तो स्विच का सिंबल्स, ये थर्मोस्टेट का स्विच का सिंबल्स है। अब हम सप्लाई देंगे थर्मोस्टेट स्विच के लिए। फेज जो है वो हमेशा कंट्रोल करने के लिए दर्जे हरारत को फेज थर्मोस्टेट में जाता है। उसके बाद ये ओवरलोड प्रोटेक्शन डिवाइस है जो कंप्रेसर मोटर को जलने से बचाने के लिए इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। इसके अंदर जो है इसकी हाफ जो होगी वो ओवरलोड प्रोटेक्शन डिवाइस के अंदर जाएगी। ओवरलोड फेज की सीरीज में लगा हुआ है और थर्मोस्टेट भी सीरीज में लगा हुआ है। अब ओवरलोड कंप्रेसर की कॉमन के अंदर लेके जाएंगे वायर को। ये हमारा फेज कंप्रेसर के कॉमन तक कंट्रोल होके पहुंच चुका है। अब फेज को अगर हमें लेके जाना है डोर स्विच के अंदर, ताकि हमारे पास जब हम रेफ्रिजरेटर का डोर खोलें तो वहाँ पर रोशनी हो जाए और कोई खाने पीने की अशिया आसानी के साथ हम निकाल सकें, तो हम उसके लिए क्या करते हैं, थर्मोस्टेट स्विच का जो पहला पॉइंट है उससे हम फेज उठाएंगे, फेज को लेके जाएंगे डोर स्विच के अंदर। डोर स्विच ये पुश बटन की तरह होता है कि जैसे दरवाज़ा हम बंद करते हैं तो ये ओपन सर्किट हो जाता है, दरवाज़ा हम खोलते हैं डोर रेफ्रिजरेटर का तो क्लोज सर्किट होगा। अभी दरवाज़ा बंद है मिसाल के तौर पे, तो ये ओपन सर्किट हुआ होगा और जैसे ही हम दरवाज़ा खोलेंगे तो ये टर्मिनल यहाँ से फेज को लैंप के लिए ले जाएंगे। लैंप में जहाँ चला गया। अब ये फेज हमारा तकरीबन सब जगह पहुँच चुका है, सब जगह जा चुका है। कंट्रोलिंग के ज़रिए भी लेके जा चुके हैं और स्विच के ज़रिए भी हम लैंप के लिए लेके जा चुके हैं। अब हम न्यूट्रल को लेके जाते हैं। तो न्यूट्रल को लेके जाने के लिए जो रिले इस्तेमाल की जा रही है, हम डायरेक्ट भी लैंप में लेके जा सकते हैं, लेकिन हम रिले के अंदर क्या करेंगे, जहाँ पर रिले के अंदर न्यूट्रल का पॉइंट से उसके अंदर रिले के पॉइंट के अंदर हम न्यूट्रल दे देंगे। तो ये रेफ्रिजरेटर के अंदर यहाँ पर हमारे रिले के ज़रिए कंप्रेसर के अंदर न्यूट्रल रनिंग की वाइंडिंग के अंदर जा रहा है। किसके ज़रिए? CTR रिले के ज़रिए। अगर हम देखते हैं कि ये रिले किस पे काम करती है, ये करंट पे काम करती है। ये CTR का मतलब होता है करंट टाइप रिले। ये करंट पे किस तरीके से काम करती है कि यहाँ पर रिले के अंदर दो पॉइंट होते हैं। एक जो है जिसके ऊपर मोटर लिखा होता है, M मोटर भी कहते हैं उसको, और रनिंग टर्मिनल भी कहा जाता है। ये वाला जो पॉइंट है ये रिले का स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। अब जब ये कंप्रेसर के अंदर लगाई जाती है रिले, तो उसके अंदर ये दोनों पॉइंट इसके कंप्रेसर के दोनों टर्मिनलों के अंदर लगा दी जाती है। जैसे ही हम इसको सप्लाई देते हैं तो यहाँ पर इसके अंदर एक कॉइल बना होता है रिले के अंदर, और एक प्लंजर होता है इसके अंदर, जो इसके ऊपर टेम्परेरी मैग्नेट बनने के ऊपर ये क्या करता है, इस प्लंजर को स्टार्टिंग टॉर्क के लिए मैग्नेट बनता है, और स्टार्टिंग टॉर्क के लिए, टॉर्क देने के लिए ये स्टार्ट के लिए जाता है। और करंट जब नॉर्मल रनिंग हालत में आ जाता है तो 75% मोटर जब घूम जाती है, यानी कि मैकेनिज्म उसका घूम जाता है कंप्रेसर का, तो ये क्या करता है, अपना स्टार्टिंग टॉर्क इससे जुदा कर देता है, क्योंकि यहाँ करंट ख़त्म हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर जब न्यूट्रल
हमने कॉइल के थ्रू इसके अंदर दे दिया है। ये प्लंजर आज़ाद है। अभी जैसे ही हम सप्लाई देते हैं तो यहाँ पर मैग्नेट बनेगा और ये स्टार्टिंग टॉर्क देके वापस अपने जगह पे आ जाएगा। अब न्यूट्रल जो है हमें लैंप के अंदर देना है, तो यहाँ से हमने लैंप को न्यूट्रल दे दिया और लैंप में जब न्यूट्रल पहुंच जाएगा, ये ब्लैक मार्कर काम नहीं कर रहा है, ये न्यूट्रल हमारा जो है ब्लू से शो कर रहा हूँ मैं, और न्यूट्रल को हम यहाँ पर एक जंक्शन बना दिया है। इस जंक्शन से रिले में भी जा रहा है न्यूट्रल और लैंप में भी जा रहा है। ठीक है, ये ब्लू कलर से ही शो कर रहे हैं। लेकिन रेफ्रिजरेटर में जो मशीनरीज होती हैं, रेफ्रिजरेटर हो चाहे एयर कंडीशनिंग सिस्टम हो, जो सिंगल फेज की मशीनरीज है उसके कलर कोड जो होते हैं वो कलर कोड फ्लेक्सिबल वायर होते हैं उसके अंदर, और उसके अंदर जो फ्लेक्सिबल वायर का कलर कोड है, यहाँ हमने रेड से शो किया है और ब्लैक से शो कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर ब्लू यूज हो रहा है। लेकिन जो इसका कलर कोड है वो कलर कोड जो होता है फेज के लिए ब्राउन यूज किया जाता है, जो कि हमने रेड यूज किया है। फेज के लिए ब्राउन यूज किया जाता है और न्यूट्रल के लिए ब्लू यूज किया जाता है, और अर्थ के लिए ग्रीन, और ग्रीन पे येलो पट्टी होती है या ग्रीन वायर होता है। तो ये किसकी बॉडी के लिए, अर्थिंग के लिए यूज किया जा रहा है, फेज जो है इसकी वायरिंग के लिए यूज किया जा रहा है, और न्यूट्रल इसके सर्किट को मुकम्मल करने के लिए यूज किया जा रहा है। ये है हमारी एक रेफ्रिजरेटर की मुकम्मल वायरिंग डायग्राम।